आंदा जनाब मिले ही इन्हें तो मैं आख्या फिर ये किदे नूं शिफ्ट कर दे जे वेंटीलेटर जिहड़ा बंदा हुंदा साह दा खत्म होया हुंदा ते कहंदे जनाब जिहड़ा 40 तो थल्ले उहनूं पाईदा जिहड़े 40 तो उत्ते उहनूं कहीदा तुसीं खां ढालिया नारोवाल च की करना तुसीं अल्लाह कोल कल्ला दी कसमें इंज ही किया उन्हें ये लम्हा पिकरिया बिहाड़ी में गया तो वहाँ एक वेंटीलेटर वो भी पंजाबी जुगाड़ वाला ते सी मैं कोरोना के दिन सर्च की सुनो आशिका ने रसूल हुणे मैं तुहानूं कहां ना सड़क ब्लॉक करनी है तो तुहां सारे आखना चलो हुणे चलो ते कोरोना के दिन इन्हां नूं वेल मिली ना भाई अब्दुल भाई साहब इन्हां नूं वेल मिली लोकां नूं इन्हां सब तो ज्यादा गंद वेख्या पाकिस्तान वाले सर्च आई है पूरी दुनिया कि सब तो ज्यादा पै गया डाका ते और डाकू मैनू राज खिलार के आंदे ने मैं जो थले उतरिया ना हुण तुहानूं पता डाकुआं दे सामने बंदा बोलदा नहीं आंदा या अल्लाह जान बख्शी करा दे वो मैं उतरिया थले गड्डी कोई करके ते वो मैनू वेख के आंदे ने ईमानदारी नाल सब कुछ कढ दो और मोहब्बत की हुंदी चलिया जी नूं जी हुंदी मैं शर्ट यार हाँ पा तो लेना पर मैंने लगता कदे कदे ना सपारी सूट वाली है पर ये सपारी सूट नहीं ये कल्ली शर्ट ही है आ डिजाइन करके मैं पाना नहीं था कलर मैंने कोई खासा पसंद नहीं गा क्योंकि ये सपारी सूट वाला सपारी सूट मेरे को वैसे एक अनसीता भी पिया सो तुहानूं पता सपारी सूट किहड़ा हुंदा थल्ले कमेंट करके दस्सिओ सो वेलकम बैक हो गया जी तुहाडा सारिਆਂ ਦਾ ਤੇ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਪਲੇ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਟਰੱਕ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਓਵਰਲੋਡ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਸਾਂਭਿਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਂਭ ਲਓ ਸੋ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈਆਂ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆਂ ਭਾਜੀ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਭਾਜੀ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਦੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈਆਂ ਪਿਛਲੇ 3-4 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਦੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਪਸੰਦ ਆਈਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਫਿਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੱਕੋ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ क्यों करदा क्योंकि इन्हां दा काम वधिया लोकां नूं समझाउण दा तरीका वधिया ते उन्हां नूं दीन दे रस्ते उत्ते चलण दे लई वधिया ढंग दे नाल एक इनविटेशन देण दा जिहड़ा तरीका वो भी वधिया ते विच जिहड़ा हसा दिंदे आ वो तां बाकमाल है बाकी अज मेरा थोड़ा जिहा गला खराब है ते उहदे करके बोलण दे विच तकलीफ हो रही है पर आपां वीडियो तां शूट करनी है सो जो मर्जी हो जाए तुहाडे लई कंटेंट रुकूगा नहीं सो ये वीडियो देखियो जरूर ते इस तो जिहड़ी अगली वीडियो होनी है वो तां बाकमाल है मतलब ये भी बाकमाल ही होएगी पर वो भी जरूर देखियो तुहानूं सारिਆਂ ਨੂੰ भी बहुत पसंद आनी सो वीडियो शुरू करते हैं इत्थे साडे गले खराब ने हैं तुहानूं किदां पता लगा मैं हुणे दस के हटिया लोकां नूं कि मेरा गला खराब है ते साडे गले खराब ने चाहिदा सी मरियम नूं साडे लई भी कोई जैट त्यारा तैयार कर दी 800 बंदा एक त्यारे च बहिंदा ते आंदी आओ तुहाडा भी इलाज करा के लिया मैं भी कहना मोदी साहब नूं कि मेरा गला खराब है ते तुसीं ते देशां दे दौरे करदे फिरदे हैं हद हो गई दस साडा नक वगदा असी पाकिस्तान दे शहरी नहीं पंजाब दे शहरी नहीं पर वो स्पेशल त्यारा लैके पहुंच गई क्यों जी उसका गला खराब वो डड्डू चार्जर का भी गला खराब डड्डू चार्जर क्यों किया भैया क्यों किया जस्ट डू लेट नो द कमेंट सेक्शन बिलो कौन है डड्डू चार्जर चले गए हाय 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 इन्ना मजमा बैठा है गल सुनो ओए बोलो तानू नारोवाल डॉक्टर जवाब दे देने ने इनू लाहौर ले जाओ ते असीं लाहौर रहने ते सानू आंदे नू घर ले जाओ सच्ची गल कर रहे हैं असीं जेड़े हस्पताल सेवा कर लो भी ये नहीं बचदा जाइए उत्थे वेंटीलेटर नहीं लाहौर जना हस्पताल च 8 वेंटीलेटर ते मैं डॉक्टर नू आख्या व्हाट इज दिस ये क्या है तो कहने लगा जी ये एडा वड्डा हस्पताल ते 8 वेंटीलेटर ते मैं उन्होंने कहा भी मैं आख्या भी ये 8 वेंटीलेटर ने ओए ब्लैक सूट तू मोबाइल वेखना है कि मैनू वेखना है छिलतर जी तू हैगी है तो मोबाइल च अंदर बैठे मुंह तेरे सामने लाइव नासर मत नहीं बैठा तू फोन च बड़ा हुआ मामा टुनिया ने जे चपाए नु जल्दी कर मैं उदों दा तैनूं वेखण दिया तुरे एक नज़र मेरे तक नहीं आई है मोबाइल च वेखण दी मैं हैरान मोबाइल च लगा उदों दा शुक्र है हैरान किया मैनू हैरान मेरी गल दा ही तू बेड़ा भाता है इन्ना मजमा बैठा बोलो 8 वेंटीलेटर ने जना हस्पताल मैं डॉक्टर नूं पुछया कि जनाब ये 8 को रखे ने एडा वड्डा हस्पताल आंदा जनाब मिले ही इन्हें तो मैं आख्या फिर ये किदे नूं शिफ्ट कर दे जे वेंटीलेटर जिहड़ा बंदा हुंदा साह दा खत्म होया हुंदा ते कहंदे जनाब जिहड़ा 40 तो थल्ले उहनूं पाईदा जिहड़े 40 तो उत्ते उहनूं कहीदा तुसीं खां ढालिया नारोवाल च की करना तुसीं अल्लाह कोल कल्ला दी कसमें इंज ही किया उन्हें ये लम्हा पिकरिया बिहाड़ी में गया तो वहाँ एक वेंटीलेटर वो भी पंजाबी जुगाड़ वाला ते सी बिहाड़ी डिस्ट्रिक्ट है
ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਸਿਹਤ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਲਾਹੌਰ ਲੈ ਜਾਓ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾਓ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਮਾफ़ करे, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਮਕਾਮ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੰਦਨ ਲੈ ਜਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਲੈ ਜਾਓ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ हैं। ਓਏ ਮੈਂ ਕੁਝ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ? ਲੰਡਨ ਕੌਣ ਗਿਆ ਸੀ? ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ? ਕਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਸੀ? यार साड़ियाँ जाना कीमती नहीं? हाथ खड़े करके बोलो, साड़ियाँ जाना कीमती नहीं? नहीं बाबा जी गल सुनो भी लंडन ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿ ਦੇਣਗੇ ਵੀ ਲੰਡਨ ਜਾਓ, ਪਰ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਿੰਨੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਾਂ ਕੋਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹਦਾ ਲੰਡਨੋਂ ਇਲਾਜ ਕਰਾ ਲੈਣਗੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਇੱਧਰ ਇੰਡੀਆ ਆਉਂਦੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਹੈ ਸਸਤਾ ਹੈ ਤੇ ਟੂ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਮੈਡੀਕਲ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਆ। ਸਾਡੇ ਗਲੇ ਕੀਮਤੀ ਨਹੀਂ। और फिर कुदरती गल है, ये जो इकतदार चाहते ने ना, उदों कन भी ठीक, अखां भी ठीक, कलेजा भी ठीक, होजरी भी ठीक, पित्ता भी ठीक, दिल भी ठीक, बाजू भी ठीक, कमर भी ठीक, जनाब जी हर शहर ठीक। तवज्जो भाई प्लीज़, कमर भी ठीक, कलेजा भी ठीक, हथ भी ठीक, गिट्टे भी ठीक, पैर भी ठीक, हथ भी ठीक। ये तो बच्चों की क्लास लग गई कि बॉडी पार्ट्स दसो बच्चे, वो बॉडी पार्ट्स किहड़े हुंदे है? बाबा जी ने सारे दे नाल लेते। अखां भी ठीक, दिमाग भी ठीक, कलेजी भी ठीक, पित्ता भी ठीक, छाती भी ठीक, पित्ता दोबारा आ गया भाजी, गुर्दे भी ठीक। जूनी हुकूमत लैनी है ना ते नैप पैनी है। मेरा लक खराब, मेरे कान खराब, मेरी अखां खराब, मेरी कमर खराब, मेरा फलाना खराब, मेरे पैर खराब, मेरा जिगर खराब, मेरे सैल खराब। ਇਹਦਾ मतलब है सब कुछ ठीक है पर नीयत खराब। ऐना मजमा बैठा ईमान ना दसो जिस मुल्क च शराबिया बाहरों इलाज कराए असी नारोवाल च मरीए ते फिर जनाब सानू गिले का देने। असी सीधा लफज कहने नासर मदनी ते इस बात का हुण कैल हो गया है, ये बनारसी ठग्गां तो बचो। अल्लाह कोई नेक हुक्मरान दवे सलामी ते जिन्हों अपनी कबर की भी फिक्र होवे ते अवाम की कबर की भी फिक्र हो। सही है, जिन्हों अपनी दी नहीं फिक्र ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਰਟ ਦੇ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਕਰਨੀ? ਐਨਐਮ ਦਿਲ ਪਾ ਕੇ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਹੈ। अल्लाह सोने समोग नूं मगरों ला बारिश पा ते साडे गले बचा। अगली तो जहाज च बह के चले गई, सानू अल्लाह दी सुबरत। जे मेरे ते नहीं भेजदा ते ये लैजेंड बंदे इंज दे भी ईमानदार हुंदे। मैनू पै गया डाका ते वह डाकू मैनू राज खिलार के आंदे ने। मैं जो थले उतरिया ना, हुण तुहानू पता डाकुआं दे सामने बंदा बोलदा नहीं, आंदा या अल्लाह जान बख्शी करा दे। वो मैं उतरिया थले गड्डी चोरी करके ते वो मैनू वेख के आंदे ने ईमानदारी नाल सब कुछ कढ दो। ते मैं हस पिया। वो मैनू आंदे ने हसे क्यों जे? मैं काम ही बड़ा ईमानदारी वाला, मैं इदू वड्डा ईमानदारी वाला काम ही कोई नहीं गा भी ईमानदारी नाल कहंदा जी सब कुछ कढ दो। बोलो किदे नाल कढ दो? अच्छा अगली गल बड़ी वड्डी है, उन्हां मैनू सियान लिया एक बंदे ने विचों भी इत्थे मदनी साहब ने, उन्हां पैसे मैनू दिते मोड़। मैं कहा नहीं यार तुसी भी जरूरतमंद हो, मैनू भी जलसे तो मिले, कल होर मिल जाएंगे, अद्धे तुसी रख लो अद्धे मैं ले लेना, अद्धे मैं देते उन्होंने। मैं कहा मैं समझू भी जलसे वाले इन्ने ही दिते, वो अद्धे देते उन्होंने। अच्छा हुण जो मैं गड्डी च बहन लगा ना, सीमा सूमा उन्होंने मैनू देतियां ते मैनू आंदे ने एक तुहाडे कोल दुआ कराउणी। यार बह जाओ अंदर 2 मिनट बैठ जाओ प्लीज। पहला लुट लिया फिर उसे तो अल्लाह तुहानू जज़ा दे, तुहाडी सस सारी उम्र तुहानू छोटा गोश्त खवाए ते गोभी दे नेड़े ना। ए बूहा खोलो जरा, बूहा खोल दो। वो ना मैं गड्डी च बहन लगा, मैं गल मरूदा वाली सुना रहा सा ना कि ईमानदारी किसी को रह नहीं गई। वो मैनू ना बुजुर्गो तुहाडा की नाम सी? भाई सखावत। बाबा जी पहले तुसी गल्लां ही कर लो, बाबा गलबात फिर सुना लियो। सखावत है ना भाई सखावत। वो मैनू ना गड्डी च बहन लगे आंदे खलो खलो खलो। मैं या अल्लाह कोई फिर भैड़ी ना पै जाए। कहते जी खलो गल सुनो। मैं कहा सुनाओ पुत्र बह जाओ, पुत्रो अल्लाह का वास्ता बह जाओ। वो तुम की चरखा कतना है, इंज फिर के बह जाओ, इंज बवो जिवें शेख रशीद बैठा है। आ किन्ने तुसी बैठे गल सुनने वाली सी। वो मैनू कहन लगे मौलवी जी एक दुआ करो। मैं कहा कोई धी पुत की दुआ करानी होनी है या कोई आखना होना भी साडे भी अल्लाह ला ठीक कर दे।
ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਛੱਡ ਦਈਏ। ਆਂਦੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਪਿੱਛੋਂ ਚੰਗੀ ਮੁਰਗੀ ਆਵੇ। ਮੈਂ ਲਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਰਵਾਓ। ਵੀ ਦੁਆ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਕਰਵਾਉਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਵੀ ਪਿੱਛੋਂ ਮੁਰਗੀ ਚੰਗੀ ਆਵੇ। ਹੁਣ ਤੇ ਬ੍ਰਾਇਲਰ ਮੁਰਗੀ ਅੰਤਰੀ ਏਡੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਗਈ, 1000 ਨੂੰ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਬ੍ਰਾਇਲਰ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਬਾਈ ਦਾ ਤੋੜ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਗੱਲਾਂ ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਾ ਲਓ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਜੁੜਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਾਈ ਕੋਲ। ਖਾਣਾ ਔਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਫਹੀਮ ਇਹਨੇ ਤੇ ਛੋਟਾ ਹੀ ਖਵਾਇਆ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਉਮਰ ਚ ਬਰਕਤ। फिर मसले पुछते हैं मौलवी जी ट्रोजर च नमाज हो जाती है। मैं कहा अगले दी हुंदी है, पिछले दी नहीं हुंदी है। ट्रोजर पा के मसीते तुरे फिरदे रहिंदे। तवज्जो करो बच्चों, तवज्जो करो, गल सुनो। हाँ जी अवतार साहब नासर मदनी नूं कदी लोग याद करनगे। हजरत साहब मैं नवे नवे टिकटॉक ते आईडी बनाई ना, ते मौलवियां मेरा मजाक डाया, ले ये टिकटॉक स्टार है, हुण सारे मौलवी उत्ते खे खा रहे ने। सारे खा रहे, सारे आईडियां बना ली, सारे बनाइया कि नहीं? कई चुप हो गए ने, सारे बना लिया। फेसबुक ते आड़ियां बना लिया। जो मैं आना है ना भी फेसबुक ते तबलीग करो, ले फेसबुक हुण तस्वीरां बना बना के स्टाइलां नाल ते लाउंदे ने। क्यों जी? अल्लाह दी कसम मौलवियां दे मैं मेकअप वालियां तस्वीरां वेखियां ने इश्तिहारां ते, जदों आम वेखीए ना ते ध्यान आउंदी है भी ये होई। ते जो मैं इन्हां नूं आना हुंदा है ना भी फेसबुक ते तबलीग करो, टिकटॉक ते करो, कहना हुंदा है ना, ते ओदे आंदे ही ले नासर मदनी टिकटॉक ते आउंदा है, नासर मदनी टिकटॉक ते आउंदा है। चलो मैं ते टिकटॉक ते तुहाडे तों पहलों आया ते इन्ने मुंडे मैनूं जानन लग पे। जे तुसीं मेरे नाल उदों रल के आउंदे, उधरों शैतान दा पैगाम आउंदा, इधरों रहमान दा पैगाम जांदा। असी मौलवियों नूं बीमारी, पहलों रेडियो आया सी उत्ते फतवा ठोकिया, फिर रेडियो ते आप बह गए, फिर पहलो टीवी आया, टीवी ते ही फतवा ठोकिया, फिर टीवी ते आप बह गए। बोलो ते मैं सारे नूं कहांगा फतवा ना ठोकिया करो। ऐप माड़ी नहीं हुंदी, टीवी माड़ा नहीं, ओदे विच उन्होंने तुहानूं रिमोट दिता है, वो बटन नप्पो ते अपनी मर्जी दा चैनल ला लो। बोलो अपनी मर्जी दा चैनल ला लो, कुरान ला लो, काबा ला लो। पर साडे मुसलमान मुल्क च मैं करोने दे दिनां सर्च की, सुनो आशिका ने रसूल, हुणे मैं तुहानूं कहां ना सड़क ब्लॉक करनी है ते तुहां सारे आखना चलो हुणे चलो। ते करोने दे दिनां च इन्हां नूं वेल मिली ना भाई अब्दुल भाई साहब, इन्हां नूं वेल मिली लोकां नूं, इन्हां सब तो ज्यादा गंद वेखिया पाकिस्तान वाले। सर्च आइए पूरी दुनिया कि सब तो ज्यादा गंद जिन्हां दे विच इंडिया ने तां बई इंडियन जिहड़े लोकां ने तां यूट्यूबर बन गए, कंटेंट क्रिएटर बन गए, किन्ने कुकिंग चैनल चल पे, किन्ने व्लॉगिंग चैनल चल पे, पता नहीं की कुछ हो गया। वेखिया वो पाकिस्तानियां ने वेखिया। अच्छा ते पाकिस्तानी फिर आंदे नहीं असीं आशिका ने रसूल आ। वो चलियो सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से। हजूर दे आशिक हो ते तुहाडा नाम उच्चिया सफा च आवे, गंद वाली सफ च ना आवे। अगर हजूर दे गुलाम हो, हजूर दे गुलाम ओ सी बिलाले अबशी, चलदा जमीन ते ही चलने दी आवाज जन्नत च सुनाई देंदी सी। ओके जी मित्रों, ये सीगी देख वीडियो जी बहुत ही बा कमाल लाजवाब ते मतलब हैरान कर देने वाली सी कि यार नासिर मदनी बंदे को देखो गल्लां कदे खत्म नहीं होंदियां, गल्लां दे मतलब गतौड़ बना दिंदा है भाई। पर देखो सही है यार, मजाक च नहीं लैके जांदे आपां। जिन्नियां भी इन्हां ने गल्लां कीतियां सारियां टू द पॉइंट है ते लोकां नूं चंगी गल ही सिखाउंदे आ। मतलब एक धार्मिक एक स्कॉलर है ते ओह अपनी इस स्पीचां दे दौरान अपने जदों ये बयान दिंदे है उन्हां दे दौरान ये लोकां नूं सिद्धे राह ते पाउंदे है। ठीक है, ये नैट ते क्लिप चढ़ जांदियां, वायरल हो जांदियां। ठीक है, तो इन्हां नूं फिर होर हौसला मिलता है। सो ये तां एक इंसानी नेचर है, ह्यूमनस की अपनी फितरत है एक कि अपनी कोई तारीफ करे तो आपको पसंद आता है ना। सो बहुत वधिया यार, गल्लां भी सुणाउंदे आ। देखो जिहड़ा बंदा तुरदा फिरदा ना, सफ़र करदा, ट्रैवल करदा, उहदे कोल बहुत चीज़ां होंदियां दस्सण नूं। ठीक है, तो ये दसदे आपदे एक्सपीरियंस शेयर करदे, उन्हां दे जरिए लोकां नूं सिखाउण दी कोशिश करदे आ। ते मेरे ख्याल ये बहुत वधिया चीज़ है यार। कोई भी स्कॉलर है ना वो इदां दा ही होना चाहिए है ना। कि तुसी पहला पॉइंट ये कि तुसी जो तुसी रिलीजीअस अपनी एक्टिविटीज़ करनियां, जो तुसी सिखाउणा वो तुसी टू द पॉइंट सिखाओ।
ਹੈ ਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ, ਲੋਕੀ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ, ਬੰਨੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਬੰਨੇ ਬਹਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਅੰਗੇਜ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਬੈਠਣ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਟੀਨੇਜਰ ਵੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਕਿਉਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਕਿੱਥੇ ਮਤਲਬ ਇਹ ਟਿਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਸੁਣਨਾ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੱਸਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੂਗਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਚੰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਲਾਂਗੇ। ਸੋ ਇਹ ਬੱਚੇ ਹੁਣ ਜਾਂ ਟੀਨੇਜਰ ਵੀ ਜੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਆਉਂਦੇ, ਨਾ ਇਹ ਨਾਲ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਆ ਕੇ ਚਲੋ ਹੱਸੇ, ਹਾਂ 2.5 ਕਿਲੋ ਖੂਨ ਵੈਸੇ ਹੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੱਸਣ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੱਸਦੇ ਜੇ ਕੋਈ 10 ਗੱਲਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ 2 ਤਾਂ ਆਪਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਬਸ ਆਹੀ ਫਾਇਦਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ। ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਮੰਨਣਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੋਵੇ, ਕਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਆ ਮੋਸਟਲੀ ਉਹ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵਾਲੇ ਹੀ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਚੈਨਲ। ਸੋ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਭਾਈ ਕਿ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਟਨ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਦਿਨ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਦਿਨ ਬਣ ਜਾਣਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਮਿਲਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ, ਟਿਲ ਦੈਨ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਯੂ ਹਿੱਟ ਦੈਟ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ। ਪੰਜਾਬੀ ਰੀਅਲ ਟੀਵੀ।